वेलकम टू चैनल फ्रेम एंटरटेनमेंट। माय नेम इज़ अली हैदर और आज आप सबको बताऊंगा मैं दराज का राज। और राज ये कि दराज पे बहुत ही बेस्ट प्राइस पे बहुत ही अच्छी प्रोडक्ट्स मिल जाती हैं। जैसे कि मैंने ऑर्डर किया KM55 RGB कीबोर्ड, उसको यूज़ करने में बहुत मज़ा आ रहा है। और सबसे बेस्ट पार्ट वो राज ये है कि सिर्फ 1750 रुपये। इतनी सस्ती प्राइस में ऐसा कीबोर्ड आपको शायद ना मिले, गारंटी। और एक बात के साथ इसकी एक खूबसूरत सा माउस भी फ्री दिया गया है। क्या बात है दराज की। तो आइए इसकी अनबॉक्सिंग देखते हैं और देखते हैं कि इसको हमने किस तरह यूज़ किया। हैशटैग आगे तो देखो। KM55 एक खूबसूरत कीबोर्ड। आई होप आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आगे की वीडियोस जो आने वाली हैं बड़े अच्छी इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट्स की, वो भी आपको देखने को मिलती रहे। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट अच्छी सी वीडियो के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।